आइए आइए अंदर आइए। इस बार जो गर्मी बरस रहा है ना, पूछिए मत। गर्मी नहीं भाई साहब, इस बार तो आग बरस रहा है। हाँ, एसी चालू कीजिए। एसी? हाँ, एसी खराब है क्या? नहीं नहीं भाई साहब, एसी की क्या जरूरत है बेटा। अरे इतनी गर्मी में इससे क्या ही होगा। ये लीजिए भाई साहब, कूलर भी ऑन कर दिया। ये सब रहने दीजिए, एसी चालू कीजिए। ये लीजिए ठंडा ठंडा बर्फ। अब तो ठीक है ना? नहीं नहीं, एसी ठीक रहेगा। अरे भाई साहब, एसी का रिमोट ही खो गया है। हाँ हाँ, रिमोट खो गया। नहीं नहीं, ये रहा रिमोट। अरे इसमें तो बैटरी नहीं है। हाँ, इसमें तो बैटरी नहीं है। ये लीजिए बैटरी, अब चलाइए। रीता, ऐसी आवाज क्यों करा बिना चले? हाँ, लगता है मैकेनिक को दिखवाना पड़ेगा। अरे मैं भी तो मैकेनिक हूँ, मैं देखता हूँ। नहीं नहीं, सब ठीक है। वो दिन में चलता नहीं है ना, इसलिए आवाज करता है। अरे भाभी क्या मजाक कर रही हो? नहीं नहीं सच बोल रही हो, नहीं चलता है। बेटा चॉकलेट दूंगा, बोलो एसी चलता है ना? हाँ अंकल, चलता है ना। दोनों झूठ बोल रहे बिजली बिल बचाने के लिए। ये लीजिए, ऑन हो गया। और ऑन